घाट ऑलमोस्ट चालू हो चुका है। रोड भी बहुत ख़राब है, बीच में लास्ट मंथ में बहुत बारिश हुई उसके वजह से। और ऊपर देखो फॉग भी दिख रहे हैं, आला नेटवर्क। ये सामने आई थिंक एक मंदिर दिख रहा है, 𝗪𝗧𝗪, एक शंकर का मंदिर था। ऊपर वाटरफॉल्स भी दिख रहे हैं, जबरदस्त वाटरफॉल दिख रहा है एक बड़ा। इसलिए देखो गाड़ी यहाँ पार्क की हुई है, एक लेफ्ट साइड। ओवर होता ठीक फॉरेस्ट और घाट है। मेरे राइट साइड में खाई है, बीच में देखो रोड ही नहीं है ऑलमोस्ट। ये देखो व्यू, ज़बरदस्त व्यू है माउंटेन्स का। और बीच में झरने भी दिख रहे हैं ऊपर से, छोटे छोटे वाटरफॉल्स और झरने देखो, ज़बरदस्त व्यू है। ऑलमोस्ट हम लोग अभी टॉप पे पहुंच चुके हैं। उसके बाद हमारे को हम लोग नीचे की तरफ जाएंगे, कोकण में एंटर करेंगे। ये पूना डिस्ट्रिक्ट ख़त्म हो रहा है और अभी हम लोग रायगढ़ डिस्ट्रिक्ट में एंटर कर चुके हैं। ये लास्ट पॉइंट था पूना डिस्ट्रिक्ट का। रायगढ़ डिस्ट्रिक्ट है, कोकण का डिस्ट्रिक्ट है। अप टू वो नेरल करजत तक है एक साइड में, और दूसरा एंड है उनका पोलादपुर साइड।
देखो नीचे वैली दिख रही है, कोकण साइड का एरिया है। अब ये एक्चुअल घाट चालू हो चुका है। हम लोग ने अभी उतरना चालू कर दिया है। ये देखो छोटी छोटी झरने। झरण्यात आंघोळ करायला आलेले वाटतं। मेरे राइट साइड में नीचे पूरी खाई है। ये देखो इधर एक वाटरफॉल है, दिख रहा है। सब जगह यहाँ भी झरने दिख रहे, देखो छोटे छोटे।